अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि कैसे आप कीबोर्ड पे अपनी फिंगर्स हैं वो फिक्स कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमारे पास आता है कीबोर्ड अल्फ़ाबेट्स पैटर्न। अल्फ़ाबेट पैटर्न में सबसे पहले तो हमारे पास एक लाइन है जो मेन लाइन है, जिसमें वर्ड्स आते हैं ASDF GHJKL सेमीकोलन। ठीक है, ये मेन लाइन है जिसमें वर्ड्स आते हैं। इस मेन लाइन में ही हम अपनी फिंगर रखते हैं, जिससे आगे पीछे हम अपनी फिंगर्स करते रहते हैं। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको ये सिखाऊंगा कि मेन लाइन में अपनी फिंगर कैसे रखें। तो जो आपका राइट हैंड है उसकी जो सबसे स्मॉल फिंगर है उसको आपने सबसे पहले रख देना है ए पे। ठीक है, उसके जो अगली वाली फिंगर है उसको आपने रख देना है एस पे। उससे जो अगली वाली फिंगर उसके रख देना है डी पे। ठीक है, उससे जो अगली वाली फिंगर उसे रख देना है एफ पे। ठीक है, जो आपका लेफ्ट हैंड है स्मॉल फिंगर को आपने रखना है सेमीकोलन पे। ठीक है, उससे बड़े वाली फिंगर को आपने रखना है एल पे। उससे बड़े वाली फिंगर को आपने रखना है के पे। और उससे बड़े वाली फिंगर को रखना है अपने जे पे। ठीक है, और जो आपके दो थंब रह जाएंगे, दो के दो थंब को आपने रख देना है स्पेस पे। ठीक हो गया। ये देखें, ये तो एक लेसन ही बन चुका है जिसका नाम है ए को प्रेस किया, फिर एस को, फिर डी को, फिर एफ को, फिर प्ले स्पेस, फिर सेमीकोलन एल के जे। ये एक लेसन बन चुका है। ठीक है, तो इसमें हम बताते हैं कि अगर आपने ऐसी फिंगर रखनी है, बहुत सारे लोग होते हैं जो ऐसे इस्तेमाल नहीं करते। एग्जाम्पल के तौर पर वो ऐसे इस्तेमाल करते हैं ASDF स्पेस सेमीकोलन एल के जे। ठीक है, वो ऐसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें ऐसे इस्तेमाल नहीं करना है। हमें ऐसे इस्तेमाल करना है कि जैसे हमने अपनी फिंगर्स रखी हैं, जो हमारी ए वाली फिंगर है आपने कोशिश करनी है वो क्यू को भी टच करे, क्यू को भी टच करे और जेड को भी टच करे। जैसे मैं बताता हूँ आपको, जो ए वाली फिंगर है ये क्यू पे गई, क्यू को टच किया, फिर नीचे आई, फिर इसने जेड को भी टच किया। ठीक है, एक फिंगर से आपने एक दो तीन, ये जो तीन है ना कीबोर्ड की बटन्स हैं, इनको प्रेस करना है आपने। ठीक है, और जो आपकी एस है, एस से आपने डब्ल्यू और एक्स प्रेस करना है। ठीक है, डब्ल्यू और एक्स मैं बताता हूँ। जैसे एस है इसको आगे ले गए डब्ल्यू, फिर इसे नीचे ले आए एक्स। ठीक है, और आपको एक और मेंबर बताता चलूँ, बहुत से लोग होते हैं वो जैसे हमने ऐसे हाथ रखा है तो वो हाथ रखने की बजाय पूरा हाथ ऊपर ले जाते हैं, फिर फिंगर प्रेस करते हैं, फिर पूरा ले आते हैं। या फिर कोई कोई लोग ऐसे होते हैं सारा हाथ उठा लेते हैं, ऐसे प्रेस करते हैं, फिर पीछे ले आते हैं। हमने ऐसे नहीं करना। हमने कोशिश करनी है कि हमारी फिंगर्स एक जगह स्टिल रहें। ठीक है, तो जब हमने लिख दिया ASDF स्पेस सेमीकोलन एल के जे, ये तो हमारा हो गया फर्स्ट लेसन। ठीक है, तो आपने जो डी है ना इसके साथ सी भी प्रेस करना है, उसके साथ आपने ई भी प्रेस करना है। ठीक है, और जो एफ है उसके साथ आपने वी भी प्रेस करना है, उसके साथ आपने आर भी प्रेस करना है। ठीक है, और उसके अलावा आगे हमारे पास जी की बात। ठीक है, जो आपकी एफ वाली फिंगर है उसे ही आपने, और कोई फिंगर को नहीं उठाना, एफ वाली फिंगर को आपने उठा के जी पे ले जाना है, और उससे ही आपने जी प्रेस करना है, उससे बी करना है, और उससे ही आपने टी करना है। ठीक है, एफ वाली फिंगर से 1 2 3 4 5 आपने वर्ड प्रेस करने हैं। ठीक है, फिर स्पेस। ठीक है, उसके बाद आ जाएगा जी हमारे पास जे। जे को प्रेस करना है, यू को इससे करना है, एन को इससे करना है, और एच को इससे करना है, और वाई को भी आपने इससे करना है। उससे तो 5 हो रही थी, लेकिन इससे 6 फिंगर प्रेस हो रही हैं। ज़्यादातर लोग होते हैं वो एक ही फिंगर से काफ़ी वर्ड्स प्रेस करते थे। ठीक है, जैसे आपको अच्छा लगे आपने वैसे प्रेस करना है, लेकिन जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, अगर आपने ये 2-3 दिन ये तरीका कर लिया तो फिर आपकी हैंड्स हैं वो एक जगह प्रेस हुआ करेंगे। ठीक है, अब उसके बाद हम बात करते हैं कि जब आपने अपनी कीबोर्ड्स प्रेस कर लिए हैं, आप कौन सी ऐसी चीज़ इस्तेमाल करें जिसकी वजह से आपकी जो फिंगर्स हैं वो आपके कीबोर्ड पर ऐसे चलें जैसे कोई आदमी गाड़ी भगाता है। ठीक है, जो टाइपिंग मास्टर आपको अगर नहीं मिल रहा तो डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से उसे डाउनलोड कर लिएगा। टाइपिंग मास्टर में हमें गेम्स वाला ऑप्शन मिलता है। ठीक है, गेम्स वाला ऑप्शन, उसमें हमें मिलता है स्टार्ट वाला ऑप्शन। ठीक है, ABC स्पीड रेस ये होता है। इसमें अल्फ़ाबेट्स भी आ जाते हैं, नंबर्स भी आ जाते हैं, लेकिन फ़िलहाल हम अल्फ़ाबेट्स कर रहे हैं। अगले लेक्चर में आपको नंबर्स का भी मैं इंशाल्लाह ट्रेनिंग दूंगा। विद इन 2 डेज़ आपकी कीबोर्ड पे अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी
जिससे आप ABC लिखेंगे, जिससे आप कोई भी वर्ड्स प्रेस करेंगे तो आपका ठीक वर्ड्स प्रेस होगा। ठीक है, मैं इंटर दबाता हूँ, जैसे ये हमारे सामने ABC आ चुकी है, मैंने A को प्रेस किया, J वाली फिंगर ऐसे मैंने B पे भी ले गया। ठीक है, जो F वाली है इसे C पे भी ले गया, इससे मैंने D प्रेस किया, D वाली को E पे ले गया, फिर F को प्रेस किया, फिर F वाली को G पे ले गया, फिर J वाली को H पे ले गया। ठीक है, फिर जो मेरी के वाली है उसे आई पे ले गया, फिर जो जे वाली है उसे प्रेस किया, फिर के को प्रेस किया, फिर एल को प्रेस किया, फिर जो जे वाली फिंगर उसे एम पे भी ले गया, फिर उसे एन पे भी ले गया, फिर उसे जो मेरी फिंगर है एल उसे मैंने ओ पे भी प्रेस कर दिया। उसके बाद जो मेरी सेमीकोलन है उसे मैंने पी पे भी प्रेस कर दिया, जो मेरा ए है उसे मैंने क्यू पे कर दिया, और जो मेरा एफ है उसे मैंने आर पे कर दिया, और जो मेरा एस है उसे एस पे प्रेस कर दिया, और जो मेरा एफ है उसे टी पे कर दिया, और जो मेरा जे है उसे यू पे कर दिया, और जो मेरा एफ है उसी से ही मैंने वी को भी प्रेस कर दिया। फिर मैं अपने एस वाली फिंगर से डब्ल्यू को प्रेस कर दिया, फिर डी वाली फिंगर से एक्स को प्रेस कर दिया, फिर हमने जे वाली फिंगर से वाई को प्रेस किया, फिर हमने ए वाली फिंगर से जेड को प्रेस कर दिया। देख सकते हैं आप, विद इन 2 या 3 डेज इसकी प्रैक्टिस करेंगे, फिर आपकी पूरी ABC आपको याद, ज़ुबानी याद होगी। मिसाल के तौर पर अगर आपका जो फेस है वो साइड पे हो तो फिर भी आपकी फिंगर्स ज़ोर से चलेंगी, तेज़ी से चलेंगी। तो यही टिप्स होते हैं, ऐसे होना भी चाहिए। विद इन टाइपिंग जो होती है ना, वो टाइपिंग मास्टर रियल वो ही होता है जो ऐसा करे, जो किसी से बात कर रहा हो लेकिन उसकी जो फिंगर्स हैं वो खुद ब खुद चल रही हों, उसे रियल टाइपिंग मास्टर कहते हैं। ठीक है, तो इसके लिए अगर आपको ये मेरी वीडियो आज की अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। थैंक यू।